कि दोस्तों हमारे पास कितनी सारी गाड़ियां हैं। तो देखो ये है हमारी रेसिंग कार, और ये है हमारा हेलीकॉप्टर, और ये है हमारी टेम्पो, और ये है हमारा ट्रक, और ये है हमारी जेसीबी, और ये है हमारी फास्ट रेसिंग कार, और ये है हमारी ग्रीन कलर की रेसिंग कार, और ये है हमारा ट्रक, और ये है हमारा एरोप्लेन, और ये है हमारा जेसीबी, और ये है हमारी टेम्पो, और ये है हमारा ट्रक, और ये है हमारी बस, और ये है हमारा हाथी। तो चलो दोस्तों इन सभी को इनके ये ब्रिज के थ्रू इनके घर ले चलते हैं। तो देखो ये है इनका कितना प्यारा घर। चलो तो चलो सबसे पहली बारी हमारी ब्लू कलर की कार की। तो चलो चलो तुम्हारा घर आ गया, तुम यहाँ लेट जाओ। तो चलो अब बारी है हमारे हेलीकॉप्टर की। तो चलो तुम्हें भी उड़ाएं। चलो चलो तुम्हारा भी घर आ गया। चलो चलो तो अब बारी हमारे टेम्पो की। तो चलो तुम्हें भी चलाएं। चलो टेम्पो चलो तुम्हारा भी घर आ गया, तुम भी लेट जाओ। चलो तो अब बारी हमारे ट्रक की। चलो चलो तो तुम्हारा भी घर आ गया, चलो तुम भी लेट जाओ। चलो तो अब बारी हमारी जेसीबी की। चलो जेसीबी चलो तुम्हारा भी घर आ गया, तुम इसमें चले जाओ। चलो तो अब बारी हमारी फास्ट रेसिंग कार की। चलो चलो तुम भी पहुंच जाओ। चलो तुम्हारा घर आ गया। चलो तो चलो अब बारी है हमारी ग्रीन कलर की रेसिंग कार की। चलो चलो तुम्हारा भी घर आ गया। चलो चलो तो अब बारी हमारे ट्रक की। चलो तुम्हें भी चलाएं। चलो चलो तुम्हारा भी घर आ गया। चलो चलो तो अब बारी हमारे एरोप्लेन की। तो चलो तुम्हें भी चलाएं। चलो चलो तुम्हारा भी घर आ गया। चलो तो अब बारी हमारे जेसीबी की। चलो चलो तुम्हारा भी घर आ गया। चलो तो देखो दोस्तों सब लोग अपने अपने घर चले गए। थैंक यू।